कबूतर और उसका बच्चा दूर से बर्फ लेकर आते हैं और एक घर बनाते हैं। अब घर बनकर तैयार हो जाता है और कबूतर और उसका बच्चा मजे से केक खाते हैं। लेकिन अचानक से आसमान से एक जलपरी गिरती है। कबूतर जल्दी से जलपरी को उठाता है और लेकर जाता है, फिर जलपरी को पानी में छोड़ देता है। कबूतर और जलपरी खूब खेलते हैं, लेकिन एक दिन कबूतर नहीं होता तो एक लाल तोता आकर जलपरी को बाइक में बैठाकर ले जाता है। कबूतर और उसका बच्चा जब आते तो देखकर चौंक जाते हैं और दोनों रोने लगते हैं, क्योंकि जितने भी लोगों ने वीडियो देखा लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।